बाघ भालू भी हो सकता है। अगर इस खाई के नीचे तो सीधा गिरता जाऊंगा, कुछ चोट वोट लगेगी हवा खाना बता मतलब में। ये देखो कितने पापी लोग हैं। तो हे गाइस वेलकम बैक चैनल अगेन। आपको पता लग रहा होगा कि मैं भाई जंगल के अंदर कहाँ जा रहा हूँ। तो भाई आज मंगलवार है और मैं जा रहा हूँ हनुमान मंदिर, हनुमान जी की पूजा करने के लिए। तो हनुमान जी भक्त है यार, जाना पड़ेगा। तो देख लो यार पूरा जंगल अगल बगल में पूरा, और दिखा था आपको मैं यहाँ से ये पूरा ऊपर चढ़ के आया हूँ यहाँ पे, और अभी भी मुझे ऊपर जाना है। देखो ये हनुमान जी का मंदिर है, ये बना हुआ भाई पहाड़ के ऊपर, ठीक है। और आधा रास्ता ठीक ठाक बना हुआ है, बाकी का नीचे से आते वक्त आधा रास्ता ठीक ठाक बना हुआ नहीं है। तो हम जा रहे हैं ऊपर। तो वो जंगल अकेला डर भी लगता है, डरना क्या, हनुमान जी के भक्त डर भी लगता है। पता लगती है भाई अभी ये स्टेयर्स आ गई है, सीढ़ी आ गई है। एक पता है क्या मेन भाई, बारिश हो रही है और बारिश में भाई लगता है डर, ठीक है ना। और यहाँ पे किसी ने आम के छिलके वगैरह फेंके हुए हैं। मैं यहाँ से चर्चा के ऊपर तक आया हूँ अभी, अभी वो चलना है भाई, सांस तो फूल गई है। खैर चलते हैं। ये अमरूद रखे किसी ने यहाँ से, जगता जंगल का लेकिन। मैं पहले सोचा था कि नीचे एक मंदिर है, मैं वहाँ जाऊँगा। जाकर देखा कि नीचे वाला मंदिर बंद है। सो मैं भैया फिर अब आ गया हूँ, चल लेते ऊपर वाले मंदिर में भी, इसीलिए आ गया। हालत खराब हो गई है क्योंकि यहाँ पे माता सीता का बना हुआ है तस्वीर, देख लो यार। यहाँ पे श्री राम हनुमान जी की फोटो बनी हुई है, और ये देखो रास्ते में काई जमी हुई है। ये भी जाते वक्त तो कुछ भी नहीं, लेकिन आते वक्त साथ थोड़ी सी परेशान करेगी मेरे को ये। हर हर महादेव, जय श्री राम, जय जगन्नाथ। आते वक्त शायद थोड़ा पैर स्लिप करे मेरा, कोई ना। वही देखो यार कितने भाई, ये देखो कितने पापी लोग हैं, मंदिर के यहाँ पे आकर के दारू पी रहे हैं। मतलब लोगों को शर्म भी नहीं है। ये मंदिर है, मंदिर में लोग पूजा करने आते हैं, तो ये पापी लोग देखो भाई यहाँ पर आकर दारू पी रहे हैं। मतलब कि कोई इंसान कितना ही नीचे गिर सकता है यार, कितना नीचे गिर सकता है कोई इंसान। ये पार्टी लगाने वाला, चलते हैं। बस बस कुछ स्टेप्स और रह गए हैं चढ़ने के लिए। अगर देख लो यार, यहाँ से पूरा ऊपर चढ़ता हुआ मैं आया हूँ नीचे, बहुत खराब हो गई है, पसीना निकलने है। बस मंदिर भी आने वाला है, मंदिर हमारे बजरंग बली का मंदिर है भैया, दस इस बात का है। भाई किसने शायद गेट भी तोड़ दिया इसका, क्या बाइक से टूट सकता है गेट वाला। आज फिलहाल से मेरे से पहले कोई आया था, तो खैर चप्पल में उतारते हैं। जय श्री राम। देखो भाई, भाई ये काफी ऊंचा मंदिर देखो ये, वो जंगलों के बीच में पहाड़ों के ऊपर हमारे हनुमान जी का मंदिर है, और ये बहुत ऊंचा है। श्री राम, यहाँ पे हनुमान जी की राम सीता माता की फोटो बनाई रखी गई है। साथ में से पहले भी कोई था यहाँ पे, सुनो और इसमें पैर पूरे गंदे हो गए। कोई रहता है क्या अंदर, क्या पता। गाइस आप बने रहो, थोड़ी सी पूजा कर लूँ मैं। तो गाइस मैं भी यहाँ पूजा कर रहा था, और ना पीछे से मुझे कोई आवाज़ सी आ रही है, जैसे कि ना कोई बंदा सोया हुआ हो पीछे की तरफ में।
देखो कैसे ही मतलब कि शू वैसे ही कोई खर्राटे मार रहा हो सोते सोते। तो काफ़ी तेज़ आवाज़ आ रही है और जंगल है भाई, कोई जाहिर जंगल है भाई, कोई बाघ भालू भी हो सकता है। सो मेरा भाई निकल रहा है यहाँ से बस मट्ठा टेक करके। पूजा मैंने कोई तो भाई पूजा कर दी मैंने। 6 बजरंगबली का नाम लेके भैया निकलते हैं यहाँ से। हो सकता है कोई कीड़े मकोड़े भी हो, कुछ भी हो सकता है भाई। और मैं अकेला हूँ, मुझे इतनी कोई मतलब नॉलेज भी नहीं है ना। तो कुछ भी हो सकता है, कुछ भी, इसलिए मैं तो जा रहा हूँ। जय बजरंगबली की जय। यहाँ तक खतराते का जा रही है। ऐसे कोई डर तो इतना है नहीं कि भाई बजरंगबली जी के पास में है, कोई पाप किए होंगे तो सजा मिलेगी उस चीज़ की हमें। लेकिन तब भी अकेला हूँ भाई, डर लगता है ऐसा। मतलब यहाँ तक आवाज़ ऐसे कुछ लंबी लंबी कोई सांसें छोड़ रहा हो, लंबी लंबी सांस लेता हो भाई। अकेला इसलिए पास जाने की भी हिम्मत भी नहीं हुई, ठीक है ना। 1 से 2 लोग होते तो मैं सोचता भी एक बार जाके देख के आओ पास में जाकर के। तो बस निकलूँ यहाँ से, डर लग रहा है। और डरना क्या है यार, बजरंगबली के भक्त हैं हम, हमें डर वर नहीं लगता, ठीक है ना। मन में श्रद्धा भाव हो तो यार इतना कोई डरने की बात भी नहीं है। बस ठीक है, तब भी तो अपना भाई प्रिकॉशन रखो, बिना मतलब में किसी चीज़ में क्यों फंसना, है ना। चलते हैं फिर। जय बजरंगबली जी की जय। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, हर महादेव, हर हर महादेव, जय श्री राम, जय बजरंगबली जी की जय। जय श्री राम। इसलिए मैं पहाड़ी मंदिर के ऊपर अकेला आता नहीं, मतलब क्योंकि तो मेरे को जैसे जंगल ना भाई, हमको आदत जंगल में घूमने की इतनी, तो हमें थोड़ा डर लगता है। लेकिन हो सकता है कोई कीड़े मकोड़े होते हैं जो बारिश के टाइम पे बाहर निकलते हैं, झिंगुर वगैरह होते हैं ना, वो हो सकता है। बाकी अब मुझे सबसे बड़ा बुरा किसी को लगता है कि यहाँ पर लोग आकर दारू पी रहे हैं। तो दारू की इतनी बोतलें, वही बियर की बोतलें रखी हुई है, बताओ यार। लोगों को थोड़ी शर्म लिहाज नहीं है, कहीं और पी लो यार, दुनिया भर का जंगल पड़ा हुआ है, तुमको यहीं पे आकर दारू पीनी, बताओ। देखिए काई है, अभी निकल चलने हैं भाई। कहीं भाई हल्का पैर फिसला ना तो फिसलता नहीं यार, नीचे गिरूँगा या तो यहाँ गिरूँगा, सीधा वहाँ जाऊँगा, हाथ पैर छिलेंगे। महादेव, जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, जय बजरंगबली की जय। जय श्री राम, जय श्री राम, जय श्री राम, राम श्री राम, राम श्री राम, राम श्री राम। तो गाइस इसी के साथ में भाई मैं नीचे उतर के आ गया हूँ मंदिर से। वो तो यार वही सी अजीब साउंड आया था, रास्ते में फ़ोन की स्टोरेज खत्म हो गई थी, मैंने फिर रुका नहीं मैं। देखो ये यहाँ से पूरा ऊपर तक है, ये पूरा पहाड़ी चोटी पर है जो मंदिर है, पूरे पहाड़ी चोटी के ऊपर है। सो आज का व्लॉग हम यहीं ख़त्म करते हैं, मिलते हैं आपसे बाद में फिर कभी और नेक्स्ट व्लॉग में एक नई जगह पे। तब तक के लिए बाय बाय।